साला हमारे ऊपर तू क्या कर रहा है? उधर दरवाजे का जाकर नाप ले। बाप रे। एक इंच से रह गए वरना 56 इंच का निकल आता। कुछ खाया पिया करो। साला कौन सा मिस्त्री लेके आया है बे? काम का काम तो लेबर है खाली। साला इसे में काम करेगा वो इधर उधर खास कूद रहा है। काम बहुत कर लिए मालिक, चाय मंगाओ। साले तेरी तो मंगा लीजिए चाय, मंगा लीजिए। भैया ये लो सबको चाय दे दो। साले तू हट साला, पूरा चाय ऊपर ले गया। कितना चाहिए तुझे? हमको तो 4 कप लगेगा मालिक।